दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर सरल अपने चैनल डॉक्टर सरल वेलनेस से बोल रहा हूं। आज मैं दोस्तों आपके बारे में कुछ 5 हर्ब्स के बारे में बताऊंगा जो आपको सर्दियों में काफ़ी उपयोगी है और ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। और ये महत्वपूर्ण हर्ब आप जरूर लें और वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो हमारा पहला हर्ब है जो आपको सर्दी जुकाम में राहत देगा और इसकी 4-5 पत्तियों को पानी में उबाल कर पिए और दिन में कम से कम 2 बार लें। हमारा दूसरा हर्ब है, इसके तने को पानी में उबालकर स्टील के बर्तन में उबालें 10 मिनट तक तथा उसको ठंडा करके पिए। इसको पीने के बाद आपको जो है लीवर किडनी डिटॉक्स होगी, लीवर डिटॉक्स होगा, किडनी में काफ़ी लाभ पहुंचाएगी और ये इन्फेक्शन से बचाएगी और वहाँ पर एक परत के रूप में जाके जम जाती है। तीसरा महत्वपूर्ण जो हमारे शरीर को केवल बूस्ट ही नहीं करती बल्कि जो है कोर्टिसोल को डिक्रीज करती है। 25% हमारा कोर्टिसोल डिक्रीज होता है, जिससे हमारी दूसरी कोर्टिसोल से होने वाले नुकसान बीपी वगैरह जो बढ़ता है वो कम हो जाता है और बीपी को बढ़ने नहीं देता और टेंशन को ड्रॉप करता है। तो ये जो कोर्टिसोल ये तीसरा हर्ब है। चौथा हर्ब है जिसे हम विटामिन सी से भरपूर मात्रा में होता है इसलिए इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, इन्फेक्शन से लड़ता है और ये इन्फेक्शन को रोकता है। और इसका जूस बना के 1 गिलास सुबह मॉर्निंग में ले डेली सेंधा नमक डाल के, तो अति उत्तम होगा। और लास्ट हर्ब हमारा जो है, इसको जो बोलते हैं टर्मेरिक, ये हल्दी दूध के साथ काली मिर्च मिलाकर ले और शरीर में सूजन को कम करती है, जॉइंट पेन को कम करती है और ये अन्य और शरीर को बूस्ट करती है। तो ये दोस्तों ये जो हर्ब है, पहली हमारी जो हर्ब थी वो तुलसी थी, दूसरी हर्ब हम ग्लोए का जूस था, तीसरा हमारी अश्वगंधा थी, चौथा हमारा आंवला था और 5वां हमारा हल्दी था। तो दोस्तों ये हर्ब को जरूर उपयोग करें। 5 जो मैंने जड़ी बूटी बताई हैं और नेचुरल चीजें हैं और ये शरीर को नुकसान नहीं, साइड इफेक्ट नहीं पहुंचाएंगी और आपको सर्दियों में काफ़ी फायदा देंगी। मेरे चैनल को जो लोग देख रहे हैं वो शेयर एंड सब्सक्राइब करें और चैनल को आगे बढ़ाएं। इसी के साथ मैं लोगों से बोलना चाहता हूं कि गर्मियों में अपना विशेष ध्यान रखें, ठंड का सीजन है और कपड़े गर्म पहने और ये इन 5 आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को अपनाएं। थैंक यू।